الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم میرے محترم عزیزوں بزرگوں اور دوستوں قرآن مجید کی آیت جو آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی گئی اس کی روشنی میں آپ حضرات کے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج کے واقعے کا مختصراً ذکر کرنا ہے. عام طور سے واقعہ معراج بیان کیا جاتا ہے 27 رجب معراج کے عنوان سے. اس رات میں جاگ کر ایک جلسے کی شکل دے کر لوگ نہا دھو کر تیار ہو کر اور شب معراج کو ایک بڑی اہم اور فضیلت والی رات سمجھ کر بڑے اہتمام سے شب بیداری کی جاتی ہے اور کہیں تو مسجدوں کو ڈیکوریشن بھی کیا جاتا ہے سجایا جاتا ہے کہیں اس نام سے جلسہ بھی کیا جاتا ہے اور کہیں شب معراج میں جماعت کے ساتھ نفل نماز کا بھی اہتمام کیا جاتا ہے. اب ہم شب معراج سے متعلق اللہ کے نبی علیہ السلام کے واقعے کو خاص رجب کے مہینے اور 27 رجب کے ساتھ خاص کر لینا ایک طرح سے اللہ کے نبی علیہ السلام کی سیرت پر ہماری طرف سے زیادتی ہے. کیسے زیادتی ہے؟ پہلے تو یہ سمجھ لیں اللہ کے نبی علیہ السلام کی معراج کس سال میں ہوئی. اس متعلق حضرت مولانا ادریس صاحب کاندھلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب سیرت مصطفیٰ میں 10 قول نقل کیے ہیں محدثین کے اور سیرت نگاروں کے. کوئی تحقیق سے لکھنے والے یہ لکھتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی معراج حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت سے 1 سال پہلے ہوئی, 8 مہینے پہلے ہوئی, 7 مہینے پہلے ہوئی, 11 مہینے پہلے ہوئی, 12 مہینے پہلے ہوئی, 13 مہینے پہلے ہوئی, 15 مہینے پہلے ہوئی, 18 مہینے پہلے ہوئی. 10 قول ہیں کہ کون سے سال میں اللہ کے نبی علیہ السلام کی ہجرت ہوئی. تو محدثین کے نزدیک اللہ کے نبی علیہ السلام کی ہجرت کا سال متعین نہیں ہے. پھر آگے خود حضرت مولانا ادریس صاحب کاندھلوی رحمۃ اللہ علیہ نے ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے ترجیح دی ہے کہ عام طور سے اللہ کے نبی علیہ السلام کے ہجرت کا واقعہ پیش آنے سے 1 سال پہلے یعنی 10 نبوی کو
दस नबवी को अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का वाकिया मेराज पेश आया। बाकी दस कौल हैं कि किस साल में नबी का वाकिया पेश आया है, मेराज का किस महीने में मेराज हुई है। महीने के सिलसिले में आठ कौल हैं, किस महीने में हुई है, किस तारीख में हुई है। तारीख के सिलसिले में नौ कौल हैं, किस तारीख में हुई है। महीने के सिलसिले में पांच कौल हैं कि रबीउल अव्वल भी है, रबीउल आखर भी है, रजब भी है, रमज़ान भी है, शव्वाल भी है। इन महीनों में नबी के मेराज की का ज़िक्र मुहद्दिसीन करते हैं। तारीख के सिलसिले में 27 रजब, 27 रबीउल अव्वल, 27 रबीउल आखर, 27 शव्वाल, 27 रमज़ान, इस तरह से नौ कौल हैं कि किस तारीख में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की मेराज हुई है, किस दिन मेराज हुई है। दिन के सिलसिले में तीन कौल हैं, जुमा के दिन, हफ्ते के दिन, पीर के दिन। अब इन बातों से हम खुद अंदाज़ा कर लें किस साल में हुई, गारंटी से मुतय्यन नहीं। किस महीने में हुई मेराज, मुतय्यन नहीं। किस तारीख में हुई, मुतय्यन नहीं। किस दिन में हुई, मुतय्यन नहीं है। कहाँ से हुई है, इसमें भी पांच कौल हैं कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को जब मेराज पे ले जाया गया तो कहाँ थे आप अलैहिस्सलाम, अपने घर में थे, उम्मे हानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर में थे, काबे के पास थे, जमजम के कुएं के पास थे, मकाम हतीम के पास थे। पांच कौल हैं। तो कब हुई, किस रात में हुई, किस दिन हुई, किस तारीख में हुई, किस साल में हुई, किस महीने में हुई, कहाँ से हुई, जब मुतय्यन नहीं है तो फिर हम लोग कैसे मुतय्यन करके 27 रजब को ही अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का मेराज का वाकिया पेश आया ये मान कर उसी तारीख में जलसे का अहतमाम करना, उसी तारीख में शब बेदारी का अहतमाम करना, उसी तारीख को ऐसे मुतय्यन कर देना गोया के अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का मेराज का वाकिया उसी तारीख में हुआ, किसी और तारीख में नहीं हुआ, ये हमारी तरफ से एक तरह की ज़्यादती है। अब सवाल ये है कि क्यों मुतय्यन नहीं है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की मेराज का वाकिये का की तारीख, दिन, साल क्यों मुतय्यन नहीं है। नाउज़ बिल्ला, कोई शख्स ये नहीं कह सकता कि सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन को याद रखने की आदत नहीं थी, वो भूल जाते थे, इस वास्ते अल्लाह के नबी के वाकिये के मेराज के वाकिये को याद नहीं रखे। सहाबा तो अपना नसब, जानवरों का नसब, हदीसें, हज़ारों हदीसें, नबी की बात बेआईनी ही जैसे आपने फरमाई उसी लफ्ज़ के साथ नकल करते हैं, बल्कि कहीं कहीं तो उसी अदा के साथ नकल करते हैं जिस अदा से अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने हदीस बयान फरमाई। नबी के नसब को, नबी के घोड़ों को, नबी के ऊँटों को, नबी की तलवार को, हर चीज़ को याद रखने वाले सहाबा, कितने जंगें हुई, किस जंग में कौन शहीद हुए, किस जंग में कितने घोड़े थे, कितने तलवार थे, कितने नेज़े थे, कितने ऊँट थे, ये सब याद रखने वाले सहाबा अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के मेराज के वाकये की तारीख क्यों याद नहीं रख सके। जाहिर सी बात है, वजह ये है, हज़रत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह जो अहसनुल फतावा के मुसन्निफ़ हैं, उन्होंने लिखा है ख़ास तौर से रजब के महीने में 27 रजब की कोई फजीलत हदीस से साबित नहीं है, ना उस तारीख़ में मुतय्यन तरीक़े से वाकिया पेश आना साबित है और ना ही उस रात की कोई फजीलत साबित है। जब उसकी फजीलत ही साबित नहीं है तो फिर उस तारीख़ को याद रख के क्या करते। मुफ्ती तकी उस्मानी साहब दामत बरकातहुम ने लिखा है, याद नहीं रखने की वजह यह है कि शरीयत की तरफ से 27 रजब को अल्लाह की और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से उम्मत के लिए कोई इबादत मुतय्यन नहीं की गई है। जब कोई इबादत मुतय्यन नहीं की गई है, फजीलत किसी चीज़ को या तो नस की वजह से होती है, फजीलत या तो किसी चीज़ को उसके इबादत होने की वजह से होती है, जब नस भी नहीं है यानी हदीस और कुरान भी नहीं है उस चीज़ की फजीलत पर,
और कोई इबादत भी मुतय्यन नहीं है तो फिर 27 रजब की शरीयत की नज़र में कोई फजीलत नहीं है और 27 रजब को शरीयत की तरफ से कोई इबादत भी मुतय्यन नहीं है। तो इस वास्ते जब इबादत ही नहीं है तो उसे याद रखने की कोई वजह भी नहीं रहती है। सहाबा ने 5 वक्त की नमाज़ों को नहीं भूला, नमाज़ों की रकात को नहीं भूले, नमाज़ों में पढ़े जाने वाली तस्बीह और सूरतों को नहीं भूले, हर चीज़ पॉइंट आउट करके नोट करके बयान किया है। तो 27 रजब की तारीख को, उसकी फजीलत को, उसकी इबादत को सहाबा ने बोलना ही छोड़ दिया, भूल ही गए, जिक्र ही नहीं किया। वजह यह है 27 रजब को शरीयत में ना कोई रोज़ा है ना कोई इबादत है। अब जो लोग 27 रजब का रोज़ा रखने का अहतमाम करते हैं, नफिल रोज़ा समझकर रख लेते हों तो उसकी इजाज़त है, बाकी आम दिनों में जो सवाब मिलेगा उससे थोड़ा ज़्यादा सवाब रजब के महीने में रोज़ा रखने का मिलेगा, क्योंकि रजब का महीना अल्लाह के 4 मोहतरम महीनों में से है। इस वजह से बस, बकिया किसी और वजह से रोज़ा रखने पर कोई फजीलत नहीं है, ना रजब के महीने में ना 27 रजब को। ऐसे ही 27 रजब को नफिल नमाज, चाहे वो नॉर्मल नमाज पढ़ो, चाहे वो 10 कुल के साथ, 40 कुल के साथ, 4 कुल के साथ, 100 कुल के साथ, कौन से भी कुल लगा लो, कुल या अय्युहल काफिरून, कुल हुवल्लाहु अहद, कुल औधु बिरब्बिल फलक, कुल औधु बिरब्बिन नास, कौन सा भी कुल पढ़ लो, ऐसी कोई नमाज 27 रजब को साबित नहीं है। तो जब ना दिन की इबादत साबित है ना रात की इबादत साबित है, इस वास्ते सहाबा ने उस तारीख और उस दिन को याद रखना ही छोड़ दिया। दूसरी बात यह है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के मेराज का वाकिया, अल्लाह के नबी जब मक्के में थे तब पेश आया। मक्के से मदीना हिजरत करके जाने के बाद 10 साल तक अल्लाह के नबी वहाँ पर बाहयात रहे। इधर मक्के में कब पेश आया, इख्तलाफ है, 10 नबवी को पेश आया तो तकरीबन 13 साल होते हैं, यानी मेराज का वाकिया मक्के में होने के बाद फिर आप अलैहिस्सलाम मक्के में ही 3 साल तक रहे, फिर उसके बाद मदीना गए, वहाँ 10 साल रहे। इस 13 साल के अरसे में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने कभी भी अपने मेराज के वाकिये के तज़किरे के लिए सहाबा की महफिल नहीं लगाई। ये नहीं फरमाया कि इस साल इस तारीख में मुझे अल्लाह ताला ने आसमानों पर बुलाया था, इस वास्ते अगले साल जब वो तारीख आएगी तो हम सब मिलके बैठेंगे और एक जलसा करेंगे जिसमें मैं अपने मेराज का वाकिया बयान करूँगा और तुम लोग आके सुनो। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम कभी अपनी हयात तय्यबा में इसका अहतमाम नहीं फरमाया। क्यों अहतमाम नहीं फरमाया, इस वास्ते कि उम्मत के लिए इस दिन और इस तारीख के साथ कोई ख़ास फजीलत और कोई ख़ास इबादत मुतय्यन नहीं थी, इस वास्ते 27 रजब के तारीख और दिन का अहतमाम करने की कोई ज़रूरत भी आप अलैहिस्सलाम ने महसूस नहीं फरमाई। इस वास्ते जहाँ जहाँ पर 27 रजब को ख़ास फजीलत वाला दिन समझकर अहतमाम से जुड़ जाते हैं, ऐसा जुड़ना शरीयत में एक तरह की खिलाफ़ सुन्नत अमल है, क्योंकि सुन्नत से यह साबित नहीं है कि उस रात में जुड़ने का अहतमाम किया जाए। बाज़ उलमा इस बात की गुंजाइश देते हैं कि अगर इन रातों में जुड़ने का जो सिलसिला चला है उस सिलसिले को अगर हम बाकी न रखें तो ये कौम तो खामोश रहने वाली नहीं है। अगर सही रास्ते पे नहीं लाएंगे तो गलत रास्ते पे जाएगी, सही लोगों की बात नहीं सुनाई जाएगी तो गलत लोगों की बात सुनने चलेंगे। अगर इनको YouTube पर कोई किसी सही इंसान का बयान नहीं मिलेगा तो गलत लोगों के बयान ज़रूर सुनेंगे, खामोश तो नहीं रहेंगे। तो अब और फिर इन्हें मस्जिदों में जोड़ने का अहतमाम नहीं किया गया तो गली कूचों में, होटलों में, बाज़ारों में आवारागर्दी करते हुए ख़ुद का भी नुकसान करेंगे, हुकूमत का भी नुकसान करेंगे। इस वास्ते इन्हें अपनी जान और अपने ईमान की हिफाजत के लिए कुछ सही बातें इन्हें सुना दी जाएं, जुड़ने का जो सिलसिला चल रहा है उसे सही रुख पर ला दिया जाए और फिर जुड़ने की हैसियत बयान भी कर दी जाए
कि शरीयत में इसकी कोई हैसियत नहीं है, जुड़ गए हैं इस वास्ते कुछ बातें बयान कर दी जा रही हैं, इस निस्बत से बयान कर देने की गुंजाइश है। बाज़ उलमा इसे गुंजाइश के दर्जे में रखते हैं। बाकी हकीकत तो ये है कि 27 रजब के न दिन की कोई फजीलत है, न रात की कोई फजीलत है, न दिन की कोई इबादत सुन्नत से मुतय्यन है, न रात की कोई इबादत सुन्नत से मुतय्यन है। अलबत्ता उलमा ने लिखा है राजह कौल के लिहाज से रजब के महीने में मेराज का वाकया पेश आना, मुहद्दिसीन लिखते हैं इस वास्ते रजब के वाकये को, मेराज के वाकये को रजब के महीने में बयान किया जाता है। अब यहाँ जो आयत आप हजरात के सामने पढ़ी गई, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसमें इरशाद फरमाते हैं, सुभान अल्लज़ी असरा बियाब्दिही, पाक है वो ज़ात जो ले गई अपने बंदे को, पाक है वो ज़ात जो ले गई अपने बंदे को रात में मक्का काबतुल्ला से मक्का बैतुल मक़दिस तक, काबतुल्ला से बैतुल मक़दिस तक, लिनुरियहू मिन आयातिना, ताकि हम उन्हें दिखाएं हमारी क्या क्या कुदरत है, हमारी क्या क्या निशानियां हैं। ये 15वें पारे के सूरह बनी इसराइल की पहली आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह की ज़ात बड़ी पाकीज़ा है जो अपने बंदे को मस्जिद अक्सा तक ले गई है काबतुल्ला से। यहाँ गौर करें, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की जो मेराज हुई वो मेराज जिस्म के साथ भी थी और रूह के साथ भी थी। जिस्मानी मेराज का मतलब होता है कि जिस्म को आसमानों पर ले जाया जाए, रूहानी मेराज का मतलब ये होता है कि जिस्म तो नीचे सोता रहे और ख्वाब के ज़रिए से अल्लाह के नबी को आसमानों की सैर करा दें। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के मेराज का वाकिया जिस्मानी मेराज भी है, रूहानी मेराज भी है। जिस्म और रूह के साथ अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को आसमानों पर ले जाया गया। रूहानी मेराज हो जाना कोई कमाल की बात नहीं है। रूहानी मेराज यानी आप सोए हुए हैं, ख्वाब में मदीना जा रहे हैं, ज़ादहल्लाहु शर्फ़ं आज़मा, ख्वाब सो रहे हैं, ख्वाब में मक्का मुकर्रमा जा रहे हैं, आप सो रहे हैं, ख्वाब में आसमानों की सैर कर रहे हैं, आप सो रहे हैं, ख्वाब में आप करोड़पति बन रहे हैं, चार चार शादियां कर रहे हैं, उठाने के बाद जिस बिस्तर पे आप सोए हुए हैं उसी बिस्तर पे हैं, एक बीवी भी नहीं है, क्योंकि शादी में इतनी देरी कर रहे हैं, 30-30 साल 35-35 साल होते जा रहे हैं, फिर भी अपने लेवल की नहीं मिल रही है, उधर भी अपने लेवल का नहीं मिल रहा है, 35 साल 38 साल 40 साल होते जा रहे हैं, ऐसी चमड़ी की होना, ऐसी गोरी होना, ये ख़ानदान की होना, ये हाइट होना, वो फला होना, ऐसा होना है तो सुसाइड कर ले के मर गए तो वहाँ कुछ मिलेगा? जितने शराइत यहाँ आप लगा रहे हैं उतने शराइत वाले तो आपको नहीं मिलेंगे। खुल्ला अगर बोला जाए, अपनी सूरत आईने में देख लो, जब जब देखते रहो, ये सूरत को जैसी मिली भी गनीमत है ये सोच के कर लेना। ज़्यादा भारी उम्मीदें लगाएंगे तो बुढ़ापे में जीना पड़ेगा, कुंवारे रहते हुए बूढ़े बन के जीना पड़ेगा। ऐसे ही लड़कियां के गवर्नमेंट जॉब हो या यूके यूएस में काम करता हो, एक ही लड़का हो, इतनी प्रॉपर्टी हो, ये अगर सोचेंगी तो कुंवारी बन के जीना पड़ेगा। ये जो शराइत ज़ाहिरी हुस्न खूबसूरती के लगाते हैं लोग, ये चंद दिन की हैं, ये चंद दिन की हैं। जब ये जवानी ढल जाएगी सारी खूबसूरती ख़त्म, जब बुढ़ापा आ जाएगा तो सारी पर्सनालिटी ख़त्म। असल हुस्न और खूबसूरती तो इंसान के अखलाक में होती है, इसलिए सूरत देखने से ज़्यादा सीरत देख के निकाह करो, खूबसूरती से ज़्यादा खूबसूरती देखा करो। हुस्न से आंखें खुश होती हैं, खूबसूरती से आंखें खुश होती हैं, खूबसूरती से दिल खुश होता है। कितनी गोरी लड़कियां ऐसी नहीं हैं जिनके तलाक नहीं हो रहे हैं? क्यों तलाक हो रहे हैं उनके? खूबसूरती में कुछ कमी है? यूके यूएस की लड़कियां खूबसूरत नहीं हैं क्या? वहाँ पर तलाक नहीं हो रही, खुला नहीं हो रही है? तो आदमी को चाहिए कि सीरत देख कर निकाह करे, सूरत देख के निकाह ना करे।
तो ख्वाब में अगर कोई आदमी बड़े बड़े जैसे बिल्ली के ख्वाब में चीथड़े होते हैं, वैसे ख्वाब में बहुत सी चीज़ें देख ले। जैसे किसी ने हज़रत क़ारी तय्यिब साहब रहमतुल्लाह अलैह के ज़माने में कहा था, ख्वाब में उसने अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की ज़ियारत की। नबी की ज़ियारत ख्वाब में हो जाना भी बड़ी सआदत की बात है, लेकिन वो था आधे दिमाग का। उसने ख्वाब में नबी की ज़ियारत करने के बाद अब लोगों में ये बात फैलाना शुरू कर दी कि मैं सहाबी हूँ, तुम मेरा अदब एहतराम करो चूँकि मैंने नबी की ज़ियारत की है, और जो नबी को देखे वो सहाबी कहलाता है, इस वास्ते मैं सहाबी हूँ। 100 साल 150 साल पहले की बात है। जाहिर सी बात है 1300 साल के बाद कौन आदमी सहाबी बन सकता है। तो जब उसने कहा मैं सहाबी हूँ, मैंने ख्वाब में नबी की ज़ियारत की है, और जो नबी की ज़ियारत करे वो सहाबी है, इसलिए मैं सहाबी हूँ, मेरा इकराम करो। क़ारी तय्यिब साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, उन्होंने पूछा आप नबी की ज़ियारत कहाँ करें, रियल में करें या ख्वाब में करें। ख्वाब में करें हैं तो आप ख्वाब में सहाबी बने, रियल में सहाबी नहीं बने। इस वास्ते जब तुम्हारी हमारी मुलाकात ख्वाब में होगी तो हम आपका इकराम करेंगे, जब रियल में होगी तो आपका इकराम नहीं करेंगे। इस वास्ते कि आप रियल में सहाबी नहीं हैं, ख्वाब में सहाबी हैं। तो ख्वाब में कोई आदमी कुछ देख ले तो उससे वो रियल में बड़ा नहीं बन जाता है। ऐसे ही अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की रूहानी मेराज अगर ख्वाब की हो, कोई कमाल की बात नहीं है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का कमाल यह है कि अल्लाह के नबी ख्वाब नहीं, रूह और जिस्म के साथ आसमानों की सैर किए हैं। ये हर इंसान से नहीं हो सकता है, ये नबी का मौजिज़ा है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने आसमानों पर बुलाया, जिस्म के साथ बुलाया है। इसी वास्ते कुरान मजीद में फरमाया सुभानल्लज़ी असरा बिअब्दिही, पाक है वो ज़ात जो अपने बंदे को ले गई। ये अब्द का जो लफ्ज़ है बंदा, बंदा जो बोला जाता है वो रूह को नहीं बोलते हैं, वो जिस्म को बोलते हैं, जिस्म के साथ ले गए हैं। और अगर सिर्फ ये मेराज ख्वाब की होती, जिस्म की नहीं होती, तो उस वक्त के मक्के के काफिर नबी मेराज का वाकया बयान करने के बाद जो इनकार कर दिए, अरे ऐसे कैसे हो सकता कि आप रातें रात इतना लंबा सफ़र करके आ गए। ताज्जुब करने की वजह ये थी कि उन काफिरों को भी यही बात मालूम थी कि ये जिस्म के साथ जाके आए हैं। अगर वो ख्वाब में जाके आए हैं तो फिर काफिरों को ताज्जुब करने की ज़रूरत नहीं है, ख्वाब में तो इंसान बहुत सी चीज़ें देख लेता है। तो इससे पता चला नबी की मेराज जिस्मानी थी, जिस्म के साथ अल्लाह ताला अपने बंदे को ले गए। यहाँ पर ये बात याद रखें, अल्लाह जब अपने नबी की मेराज का वाकया जिक्र करते हैं तो फरमाते हैं अपने बंदे को ले गए, अल्लाह अपने बंदे को ले गए। इसमें बंदा क्यों कहा, अल्लाह अपने नबी को बंदा बोल रहे हैं, अब्द उसका हकीकी माना गुलाम, एक आम इंसान। तो अल्लाह अपने बंदे को ले गए हैं, बंदा किस वास्ते कह रहे हैं, हम सब को शिर्क से बचाने के लिए। शिर्क कैसे हो जाएगा, इंसानों की एक बुरी आदत है, जब उनसे किसी को फ़ायदा पहुंचता हुआ महसूस होता है तो उससे फ़ायदा पहुंचने पर और बार बार पहुंचने पर एक ऐसी अकीदत उसके साथ जोड़ लेते हैं जो अकीदत अल्लाह के साथ होनी चाहिए। सूरज से फ़ायदा होता है तो इंसान सूरज की पूजा शुरू कर दिया, दरख्त से फ़ायदा होता है दरख्त की पूजा शुरू कर दिया, आग से फ़ायदा होता है आग की पूजा शुरू कर दिया, पत्थरों से फ़ायदा होता है पत्थर की पूजा शुरू कर दिया। ऐसे ही जब देखेगा कोई इंसान रातें रात सात आसमानों की सैर करके आ रहा हो और जिससे ऐसे ऐसे मौजज़े निकल रहे हों, उंगलियों से मौजज़ा, चेहरे से मौजज़ा, लुआब से मौजज़ा, दस्ते मुबारक से मौजज़ा, दसियों मौजज़े नबी के हाथ दस्ते मुबारक से ज़ाहिर हो रहे हों, तो ऐसी ज़ात को लोग कहीं खुदा ना बना लें। तो अल्लाह फरमाते हैं कि मेरे हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमानों की सैर कराने के बाद भी वो अब्द ही हैं, वो माबूद नहीं हैं, वो बंदे ही हैं, वो खुदा नहीं हो सकते। सुभानल्लज़ी असरा बिअब्दिही, अपने बंदे को ले गया है। तो बंदा बोलकर अल्लाह ने ये फरमाया कि मेरे हबीब आसमानों की सैर कर लें फिर भी वो अब्द रहेंगे, वो माबूद नहीं हो सकते।
अल्लाह की ज़ात पाक है कि उसके साथ कोई शरीक हो माबूद होने में। और ऐसे ही अल्लाह ताला ने यहाँ पर सुभानल्लज़ी असरा बिअब्दिही ही फरमाया, बिरसूल ही नहीं फरमाया कि अल्लाह ताला अपने रसूल को ले गए, ऐसा नहीं कहा, अपने बंदे को ले गए। रसूल क्यों नहीं फरमाया? इस वास्ते के रिसालत कहते हैं ऊपर से पैगाम पहुँचाने को, रिसालत कहते हैं पैगाम पहुँचाना। अल्लाह की तरफ से जिब्राइल के ज़रिए से नबियों पैगंबरों तक कुछ पैगाम आना, इसे रिसालत कहते हैं। तो खुलासा हुआ, आसमानों की तरफ से ज़मीनों पर कोई चीज़ आना ये रिसालत है, और ज़मीन से ऊपर की तरफ जाना ये मेराज है। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को मेराज का जो वाक़िया पेश आया, आसमानों से किसी का आना नहीं है बल्कि नबी का ज़मीन से आसमानों की तरफ जाना है। इस वास्ते भी रसूल ही फरमाने के बजाय बिअब्दी ही फरमाया, ताकि अपने बंदे को निशानियां दिखाएं कहां से कहां तक ले गए, मक्का मुकर्रमा से मस्जिद अक्सा तक। तो दो चीज़ें हैं, एक इसरा दूसरा मेराज, एक इसरा दूसरा मेराज। इसरा यानी जो कुरान से साबित है मक्का मुकर्रमा से बैतुल मक़दिस तक, ये इसरा है, और मेराज बैतुल मक़दिस से आसमानों तक। जो कुरान से साबित है उसका इनकार करने वाला काफिर हो जाता है, और जो हदीस से साबित है उसका इनकार करने वाला फासिक और फाजिर गुनहगार हो जाता है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की मेराज और इसरा दोनों अहादीस से साबित हैं। आप अलैहिस्सलाम मक्का मुकर्रमा से मेराज का वाकया पेश आने से पहले किन हालात में थे? अहादीस में आता है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को 3 साल तक मक्के के अंदर शोबे अबी तालिब में, जो मक्का की एक घाटी है, पहाड़ी है, जंगलों वाली, वहाँ खुद मक्के के लोगों ने नबी और नबी के मानने वालों का बायकॉट कर दिया। कोई उनसे बिजनेस नहीं, कोई मामला नहीं, कोई ख़रीदो फरोख्त नहीं, कोई खाना पानी देना नहीं, कोई उनको शहर में आने देना नहीं। 3 साल तक अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम सहाबा के साथ, हज़रत अबू तालिब के साथ, हज़रत खदीजा के साथ, मासूम बच्चों के साथ वहाँ पत्ते खाकर ज़िंदगी गुजारी। बच्चे दूध को तड़पते रहे, माओं के सीनों से दूध सूख गया, कोई नबी और नबी के सहाबा को खाना पानी देने तैयार नहीं है। ऐसा नबी के फाके की ज़िंदगी 3 साल तक गुजरी। जब वहाँ शोबे अबी तालिब ख़त्म हुआ, वहाँ का बायकॉट ख़त्म हुआ, बायकॉट ख़त्म होके आए, 2-4 महीने ही गुजरे थे, अबू तालिब जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की हिफाजत करते थे, काफिरों से बचाते थे, मक्के के सरदार थे, वो इंतकाल कर गए। चचा के इंतकाल हो जाने का बड़ा गम अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को था, और अबू तालिब के इंतकाल होके 2-4 दिन नहीं गुजरे थे कि प्यारी बीवी हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का इंतकाल हो गया। एक ही साल बल्कि एक ही महीने में 2-2 ऐसी ज़ात जो नबी की हिफाजत करने वाली, सबसे पहले ईमान लाने वाली खातून हज़रत खदीजा हैं। वही आने पर जब नबी को बशरी डर हो रहा था और आके फरमाने लगे मुझे अपनी जान का डर हो रहा है, तो वो एक खातून औरत होकर अल्लाह के नबी को तसल्ली दे रही कि आप मत डरिए अपनी जान के बारे में, आप लोगों के साथ सिला रहमी करते हैं, गरीबों की मदद करते हैं, रिश्ता निभाते हैं, मेहमानों का इकराम करते हैं, और जो लोग बेचारे मिस्कीन गरीब होते हैं उनका साथ देते हैं, अल्लाह आपको ऐसा नहीं मारेगा। तसल्ली दी, साथ रखा, अपना माल खर्च किया, और अपने चचेरे भाई के पास ले गए कि मेरे शोहर को देखो कुछ ऐसी तबीयत बदल रही है, कैफियत बदल रही है। ये सब शुरू में साथ देने वाली हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा वो दुनिया से चली गई। इसी वास्ते अहादीस में इस साल को आमुल हुस्न कहा जाता है, गम का साल। अल्लाह के नबी को बड़ा गम हुआ उस साल के 2-2 चहीते चले गए। उसके बाद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम पर मक्के के काफिरों की तरफ से परेशानियाँ और ज़्यादतियाँ शुरू हो गई। गले में चादर डाल के खींचना, सजदे की हालत में ऊँट की ओझड़ी डाल देना, और अल्लाह के नबी के साथ बदतमीज़ी करना, ये सब हरकतें उसी साल पेश आई जब कोई सहारा नहीं था। अल्लाह के नबी अपने मक्के वालों से बेजार होकर
ताइफ तशरीफ़ ले गए कि उनको दावत देंगे, तो ताइफ का वाकया मशहूर है कि उन लोगों ने अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को शर्मिंदा किया, बात नहीं मानी, उन अल्लाह के नबी पर पत्थर मारे, नबी के जिस्म से खून निकला, एक लंबा वाकया पेश आया। तो अब एक तो 3 साल घाटी में बंद हैं, इधर चचा का इंतकाल, इधर बीवी का इंतकाल, इधर काफिरों की तरफ से ज़्यादती, उधर ताइफ वालों की तरफ से ज़्यादती, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम गोया के तकलीफ़ उठाने में इंतहा कर दी, हद से ज़्यादा तकलीफ़ें अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को जब पहुँच गई तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने हबीब को हद से ज़्यादा ऊँचे मकाम पर पहुँचाने का फ़ैसला फरमाया। जब ताइफ के वाक़े से अल्लाह के नबी ताइफ से वापस तशरीफ़ लाए तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिब्राइल को भेजकर आसमानों की सैर कराई। जब तकलीफ़ों की इंतहा कर दी तो अल्लाह ताला ने नवाजिशों की इंतहा कर दी कि ऐसे मकाम पर अल्लाह ने अपने हबीब को बुलाया जिस मकाम पर ना किसी को बुलाया ना किसी को बुलाया जाएगा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को उतनी लंबी उतनी ऊंची सैर कराई गई जितना किसी इंसान को नहीं कराया गया। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम मकानात में सबसे आली मकान काबतुल्ला, आली मकान काबतुल्ला, मकामात में सबसे आला मकाम सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, आली मकान से काबतुल्ला से आला मकाम वाले रसूलुल्लाह की मेराज शुरू हुई और अर्श तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने हबीब को पहुंचाया। अपने उम्मे हानी के घर में आप अलैहिस्सलाम आराम फरमा रहे हैं, हज़रत जिब्राइल दरवाज़े से आने के बजाय छत फाड़ कर अल्लाह के नबी के पास आए। छत फाड़ कर आने की वजह ये थी कि ये सफ़र आसमानों का है, ऊपर जाने वाला सफ़र है, ये नीचे ज़मीन पे जाने वाला सफ़र नहीं है। आम इंसानों को हुक्म है घर में जाओ तो दरवाज़ा खोल के खटखटा के जाओ, इजाज़त लेके जाओ। ये सफ़र चूँकि आसमानों का है, अल्लाह की तरफ से है, तो गोया हज़रत जिब्राइल हज़रत उम्मे हानी के घर में छत फाड़ कर आए। बाद सहाबा फरमाते हमने वो छत की दरार देखी जहाँ से हज़रत जिब्राइल वो छत फाड़ कर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम हज़रत उम्मे हानी के घर में आए थे। नबी को उठाया, कैसे उठाया ये हदीसों में नहीं है। अब जो बोलते हैं कि नबी के तलबों का बोसा लिए हैं, नबी के पलकों होंठ नबी के तलबों को लगाए हैं, फलां किए हैं, ये सब चीज़ें हदीसों से साबित नहीं हैं। जाहिर सी बात है उठाने का एक तरीक़ा होता है और अदब से उठाने का एक तरीक़ा होता है। जो अदब से उठाने का तरीक़ा होगा उस तरीके से हज़रत जिब्राइल ने उठाया। जाहिर सी बात है किसी को उठाने के लिए उसके तलबों को चूमा नहीं जाता है, उसके तलबों पर अपने होंठ रगड़े नहीं जाते हैं। किस तरीके से उठाया वो अल्लाह बेहतर जानते हैं। अल्लाह के नबी की फजीलत को बयान करने के लिए हरगिज़ ऐसा ना करो कि अल्लाह के नबी की शान में कहीं वो बातें गलत ना हो जाएं। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने उठाया और फिर हज़रत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले गए। ले जाने के बाद वहाँ अल्लाह के नबी हतीम के पास फिर लेट गए, फिर वहाँ से उठाया, आसमानों से तश लाया गया और उसमें जमजम सोने का तश, जमजम के पानी से नबी का सीना चाक किया गया, अंदर से दिल निकाला गया और दिल में काला कंकर था, नुक्ता था, उस दिल के कालेपन को साफ किया गया और फिर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के सीने में उस दिल को पैक कर दिया गया। ना कोई दर्द हुआ, ना कोई तकलीफ़ हुई, ना कोई खून निकला, कुछ नहीं हुआ। ये दुनिया की सबसे पहली ओपन हार्ट सर्जरी थी जिसमें अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के दिल का की सर्जरी की जा रही, और हज़रत जिब्राइल दुनिया का सबसे बड़ा डॉक्टर, और कोई तकलीफ़ नहीं हुई। एक मौजीज़ा और एक करामत थी। इसमें इशारा है अब आसमानों की तरफ जब इंसान अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को ले जाया जा रहा है, अल्लाह के दरबार में हाज़िरी से पहले अपने दिल को साफ करके आओ, दिल इस काबिल बने कि अल्लाह की तजल्लियात को बर्दाश्त कर सके, अल्लाह के नूर को बर्दाश्त कर सके। पाकीज़ा नबी के पाकीज़ा दिल को जबकि बचपन में धोया गया, नबूवत मिलने के वक्त धोया गया, अब फिर धोया जा रहा है, इतनी बार धो धो कर अल्लाह के दरबार में हाज़िरी के काबिल इस वास्ते बनाया जा रहा है, जब भी अल्लाह के दरबार में आओ तो दिल को पाक करके आओ ताकि तुम्हारा दिल अल्लाह के अनवारात की तजल्ली के काबिल बन सके।
तो जब पाकीज़ा नबी के साथ ये बात है तो हम तो गंदे, दिल के भी गंदे, जिस्म के भी गंदे, जब उसके दरबार में हाजिरी देते हों सिर्फ चार आज़ा धोने पर इक्तफा ना करो, अपने दिल की भी सफाई करके आओ। यहाँ आने के बाद सब में बाजू बाजू जिस तरह खड़े होते हो ऐसे ही दिलों के भी एक बन के खड़े हो जाओ। यहाँ नफरतें नहीं, यहाँ दुश्मनियाँ नहीं, यहाँ फिरकावारियत नहीं, यहाँ एक दूसरे के मसलक की पगड़ी उछालना नहीं, एक दूसरे पर कोर्ट कचहरी केसेस नहीं, दस्त तो गिरेबान होना नहीं, तेरे मसलक का, मेरे मसलक का, तू उस जमात का, मैं इस जमात का, तू वो ग्रुप का, मैं ये ग्रुप का, ये झगड़े मस्जिदों में नहीं होंगे। यहाँ दिल पाक करके आने वाले ही अल्लाह के तजल्लियात लेके जाएंगे। जिनके दिल काले होते हैं वो हरगिज़ अल्लाह की तजल्ली के काबिल नहीं हो सकते, चाहे उनके सजदों से उनकी पेशानियों पर काले घट्टे पड़ चुके हों, लेकिन काले घट्टों की तरह उनके दिल भी अंदर से काले होते हैं। यहाँ आने के लिए दिल पाक और साफ करके आओ, तब अल्लाह की नूरानियत महसूस होगी, तब झगड़ों से नफरत महसूस होगी, तब दूसरों के हक अदा करने का जज्बा पैदा होगा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को सोने के तश्मे जमजम के पानी से दिल धोकर मक्का मुकर्रमा से सफ़र शुरू हुआ, और कहाँ से हुआ, काबतुल्ला में हतीम जो जगह है, एक काबे की वो दीवार जो चारों तरफ से काला बंधा हुआ है, और दूसरा वो दीवार का हिस्सा जो आधे कद तक है, ये जो हतीम वाला हिस्सा है, यहाँ से अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को बुराक पर सवार करके बैतुल मक़दिस ले जाया गया। रास्ते में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने कई मनाजिर देखे, उन मनाजिर का तज़किरा अगले मौके से आप हजरात से बयान करेंगे। बैतुल मक़दिस पहुँचने से पहले अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को हज़रत जिब्राइल ने फरमाया, या रसूल्ला यहाँ उतर के नमाज़ पढ़ें। दो रकात नमाज पढ़ी। ये कौन सी जगह है? ये मदीना है जहाँ आप हिजरत करके आएंगे। थोड़ी दूर चले फिर उतर के नमाज पढ़े। ये कौन सी जगह है? ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुई जगह है, बैतुल लहम है जहाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए। थोड़ी दूर आगे बढ़े फिर दो रकात नमाज पढ़े। ये कौन सी जगह है? ये शुएब अलैहिस्सलाम का गांव है मदीन, ये एक नबी का गांव है, यहाँ दो रकात नमाज पढ़े। फिर थोड़ी दूर आगे चले फिर उतर के नमाज पढ़े। ये कौन सी जगह है? ये कोहे तूर है जहाँ पर अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को गुफ्तगू की थी, अल्लाह की तजल्ली यहाँ पड़ी थी। अब फिर उसके बाद बैतुल मक़दिस पहुँचे। यहाँ सुने, जब कोई बंदा सफ़र कर रहा हो, सफ़र के दरमियान में अगर वो ऐसी जगहों पर से गुज़रे जो बड़ी बाबरकत होती हैं, उन बाबरकत जगहों पर उतर कर नमाज पढ़ लेना या दुआ कर लेना, ये भी नबी की सुन्नत है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से बड़ा अफजल कोई नहीं है, लेकिन हमें सिखाने के लिए हज़रत जिब्राइल उन मुकद्दस मकामात पर उतार उतार कर नमाज पढ़ा रहे हैं। तो पता चला कहीं मक्का मुकर्रमा गए, कहीं मदीना मुनव्वरा गए, किसी अल्लाह वालों के यहाँ गए, तो वहाँ उन बरकत वाली जगहों पर जब जाते हैं तो दो रकात नमाज पढ़ लें और उन साहेब मज़ार या किसी अल्लाह वाले के नाम पर इसाले सवाब कर दें, ये कोई बुरी बात नहीं है। लेकिन वहाँ चूमना, चाटना, उसकी पूजा कर देना, तवाफ़ लेना, वहाँ सजदे करना, फेरे ले लेना, ये चीज़ें गलत हो जाती हैं। जो अल्लाह के नबी ने किया बस उतना करने की इजाज़त रहेगी। आखिर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम जब जा रहे थे, कब्र में देखा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ रहे हैं। कब्र में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ रहे हैं। कब्र में नमाज पढ़ना ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का मौजिज़ा नहीं है। अल्लाह ताला जिसको नवाजना चाहते हैं नवाज देते हैं। आप भी नमाज के पाबंद हो जाएं, अल्लाह से दुआ करें, अल्लाह ताला हो सकता है आपको भी कब्र में नमाज की तौफीक दे। पहले ज़िंदगी में तो पढ़ो, उसके बाद कब्र का मसला सोचेंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तो उनकी उम्मत पर तो दो रकात नमाज फ़र्ज़ थी, वो उनसे नहीं हो सका था। इसी वास्ते हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपने अल्लाह के नबी से फरमा रहे थे कि आपकी उम्मत 50 वक्त की कहाँ पड़ेगी। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तो बड़े आला दर्जे के नबी थे, अल्लाह के नबी ने उनको कब्र में नमाज पढ़ते देखा। हाँ, किसी को कब्र में नमाज पढ़ते देख लेना जबकि कब्र ढकी हुई है, कब्र ढकी हुई, कब्र खुली हुई नहीं थी, कब्र ढकी हुई है, और फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का दुनिया से रहलत होकर 1000 साल से ज़्यादा हो चुका, इतने हज़ार साल पहले जो इंतकाल हो गया उनकी कब्र में नमाज पढ़ते हुए अंदर मौजूद हैं, ऊपर खड़े हुए अल्लाह के नबी ने देख लिया, ये अल्लाह के नबी का मौजज़ा था।
ऊपर खड़े खड़े कब्र में क्या हो रहा है ये देख लिया, ये अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की आंखों का मौजज़ा था। इसीलिए जब मक्का मुकर्रमा या मदीना में अल्लाह के नबी जब कहीं जा रहे थे कब्रिस्तान पर से, तो देखा वहीं खड़े खड़े और फरमाया ये दो कब्र वालों को अजाब हो रहा है। किस वजह से अजाब हो रहा है? एक तो गीबत चुगली करता था, दूसरा पेशाब के से पाक नहीं रहता था, पेशाब करके ऐसे उड़ जाते हैं, पैरों पे पड़ता है, पैंट पे पड़ता है, टाइट जींस पैंट पहनते हैं जिसमें उठने के बाद फिर एक दो खतरे पैंट पे गिर जाते हैं, जो पेशाब से नहीं बचते हैं उनको कब्र का अजाब दिया जाता है। तो ये अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का मौजज़ा था। बैतुल मक़दिस पहुँचे, पहुँचने के बाद बुराक जिस पर आप अलैहिस्सलाम सवार थे, हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम वो पत्थर जहाँ पर बैतुल मक़दिस में जो भी नबी आते उस पत्थर में सुराख था जहाँ पर सवारी बांधी जाती थी, हज़रत जिब्राइल वो बुराक ले जाके उस सवारी को वहाँ पर बांध दिया, अल्लाह के नबी अंदर तशरीफ़ ले गए। बांधने से ये सबक हमें मिला, अपनी गाड़ी को कहीं भी ले जाओ लाग डालने का अहतमाम करो, चाहे वो जन्नत की सवारी ही क्यों ना हो। बुराक बुराक अल्लाह की तरफ से आया है, वो कहाँ भाग जाएगा, उसे कौन ले जाएगा, वो कौन चोरी करेगा। फिर भी हज़रत जिब्राइल ले जाके उसे बांध रहे हैं, क्यों? दुनिया दारुल असबाब है, चुराता कोई नहीं है बुराक को, लेकिन तुम्हारा काम यह है कि तुम लाग करके आओ। यहाँ मैं मस्जिद के सामने रखा था, वहाँ उनकी दुकान के सामने रखा था, फलां जगह रखा था, इस्तेमा में रखा था, जुमा के बयान को आया था, चोरी हो गई। चोरी हो जाना कोई बड़ी बात नहीं है, आपका बेजा भरोसा कर लेना ये बड़ी बात है। शेख सादी फरमाते हैं सफ़र में हिफाजत से वो आदमी सफ़र कर सकता है जो अपने कैबिन में बैठे हुए हर आदमी को चोर समझे। कैबिन में बैठे हुए हर आदमी को चोर समझेगा तो अपने माल की हिफाजत करेगा। लोग दोस्तियां सफ़र में होने वाली दोस्ती ज़्यादा भरोसे के काबिल नहीं होती है। एक चिप्स खिलाएंगे दो दिन सुला देंगे, एक चिप्स खिलाएंगे दो दिन सुला देंगे, इतनी बड़ी दोस्ती होती है। तो अपने माल की खुद हिफाजत करो, उसके बाद अल्लाह पे भरोसा करो। अपने जूता चप्पल अपनी पैकेट फलां फलां, जनाजे की नमाज में पैकेट चोरी हो गई, अरे ताज्जुब होता है जब जनाजे के ऐलान के बाद किसी को ये बोलना पड़ता है कि भाई जनाजा होए अपने अपने पैकेट की पर्स की हिफाजत करो। जहाँ मैयत सामने रखी हुई है वहाँ किसी के दिमाग में चोरी करने का जहन आए, कितना गलीज इंसान होगा वो। जहाँ मौत सामने खड़ी हुई हो वहाँ वो चोरी करने की फिक्र में हो, अल्लाह की पनाह ऐसे सख्त दिल लोगों को कब हिदायत मिल सकती है। बहुत से तो कब्रस्तान जाकर कफन चुराते हैं, जनाजे की नमाज में पैकेट मारते हैं, तो कितनी घिनौनी हरकत है। हज़रत जिब्राइल ने ये बांध कर समझाया कि अपने माल की हिफाजत करो। किसी कोई आदमी अपने बकरियां जंगल में ऐसे ही छोड़ के आया, बुजुर्ग का बयान सुनने के लिए, खतीब साहब का बयान बड़ा अच्छा रहता है, लाख किरे बगैर आ गया बकरियां छोड़कर। बुजुर्ग जानते पहचानते थे तो पूछा क्या कर रहे हो आजकल? बकरियां चरा रहा हूँ। कहाँ है बकरियां? जंगल में हैं। किसको छोड़ के आए? निगरानी के लिए। नहीं, अल्लाह के भरोसे पे छोड़ के आया हूँ। बुजुर्ग ने कहा जंगल में जो शेर दरिंदे भेड़िए चर रहे हैं वो भी अल्लाह के भरोसे पे चर रहे हैं, उनकी भी कोई मार्केट नहीं है, उनका भी कोई बिजनेस नहीं है, वो भी अल्लाह के भरोसे पे चल रहे हैं। तेरा भरोसा उनका भरोसा दो भी मिल गए तो पूरी बकरियां गारत हो जाएंगी। अपनी बकरियों की हिफाजत करो, ऐसे ही जैसे जानवरों की हिफाजत, गाड़ी की हिफाजत, सामान की हिफाजत, ऐसे ही अपने घर में बीवी बच्चों की हिफाजत। जो शख्स अपनी बीवी बच्चों को इंटरनेट वाला मोबाइल एंड्रॉइड मोबाइल दिला देता है, जब चाहे वो नेट इस्तेमाल करे, नेट यूज़ करे, हम कहते हैं कि अपने बच्चों को, अपनी बीवी को, अपनी बेटियों को वो खुद लुटेरे डाकू अय्यार फहाश किस्म के लोगों के हाथ बेच रहा है, फरोख्त कर रहा है। कितने घरों के ऐसे वाकियात पेश आ रहे हैं इंटरनेट के गलत इस्तेमाल की वजह से। दीनदार घरानों की लड़कियां शादी भी हो रही हैं और फिर प्रेगनेंसी भी हो रही है, फिर अबॉर्शन भी हो रहा है। अपनी बच्चियों को, अपनी बीवियों को कंट्रोल में रखो, बेजा गलत मोबाइल का इस्तेमाल तुम्हारे खानदानों को बर्बाद कर देता है, औलाद को बर्बाद कर देता है। हद से ज़्यादा अपने बच्चों पर भरोसा करने की ज़रूरत नहीं है, हद से ज़्यादा बीवी पे भरोसा करने की ज़रूरत नहीं है। जिस हद में अल्लाह के नबी ने रखा उस हद में रखो।
हज़रत जिब्राइल ने वो सवारी बांधी, अंदर तशरीफ़ ले गए। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, वहाँ मैंने तमाम नबियों को देखा। मैं सोचा कि कोई, जब अज़ान हुई, हज़रत जिब्राइल ने अज़ान दी, इकामत दी, मैं सोचा कि कोई आगे बढ़कर नमाज पढ़ाएगा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का हज़रत जिब्राइल ने हाथ पकड़ा और ख़ुद आगे बढ़ा दिया। अल्लाह के नबी मुसल्ले पे खड़े होकर ना दो रकात नमाज पढ़ाई। अब देखो, नमाज तीन तरह की होती है, जिसमें इमाम भी आला, मुख्तदी भी आला। इमाम आला, मुख्तदी अदना। इमाम भी अदना, मुख्तदी भी अदना। आला नमाज, मुतवस्सित नमाज, अदना नमाज। आला नमाज, इमाम भी नबी, मुख्तदी भी नबी। मेराज में, बैतुल मक़दिस में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की नमाज, इमाम भी नबी, मुख्तदी भी नबी, और सारे नबियों का इमाम वहाँ नमाज पढ़ा रहे हैं। इमाम नबी हैं, मुख्तदी सहाबी हैं, सहाबा की नमाज मुतवस्सित दर्जे की। इमाम नबी हैं, मुख्तदी सहाबा हैं, और वो जो इमाम भी उम्मती है, मुख्तदी भी उम्मती है, हमारी और आपकी नमाज। ना हम में कोई सहाबी है, ना हम में कोई नबी है, ये अदना दर्जे की नमाज है। आला दर्जे की नमाज, नबी भी इमाम है और मुख्तदी भी इमाम है। वहाँ नमाज से फारिग होने के बाद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने तमाम नबियों से मुलाकात की। वहाँ जहन्नम का दारोगा, मालिक जो खड़ा था, उससे भी मुलाकात हुई, और फिर जन्नत की हूरें अल्लाह के नबी से मुलाकात के लिए आई थी, उनसे गुफ्तगू हुई। फिर वहाँ से अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के लिए आसमानों पे जाने के लिए मेराज, मेराज कहते हैं सीढ़ी को, पैरों से चल के जाने वाली सीढ़ी, वो भी सीढ़ी है। लिफ्ट में आप खड़े हो जाएं, लिफ्ट आपको ऊपर ले जाती है, वो भी सीढ़ी है। ये करंट की सीढ़ी है, वो आप बगैर करंट के है। तो लिफ्ट को भी मेराज कहते हैं। मेराज यानी सीढ़ी अल्लाह के नबी को लाई गई। सीढ़ी की मसाफत क्या है? नीचे आसमान से लेकर ऊपर आसमान तक एक सीढ़ी का स्टेप। यहाँ एक पैर रखेंगे तो दूसरा पैर आपका पहले आसमान पर रहेगा। यहाँ अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम पैर रखे, उसके दूसरे स्टेप में पहले आसमान पर हैं। पहले आसमान के दरवाजे खुलने के लिए अल्लाह के नबी ने इजाज़त मांगी। हज़रत जिब्राइल से पूछा गया, कौन है जिब्राइल, साथ में कौन है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उनको भी आने की इजाज़त है? हाँ, उनको भी आने के लिए इजाज़त है। दरवाज़ा खोला गया, आदम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। आदम अलैहिस्सलाम दाएं तरफ देखते हैं, खुश होते हैं, बाएं तरफ देखते हैं, गमजदा होते हैं। दाएं तरफ नेक लोगों की रूहें हैं जो जन्नत में जा रही हैं, बाएं तरफ बुरे लोगों की रूहें हैं जो जहन्नम में जा रही हैं। सब हजरत आदम की औलाद हैं। आपकी औलाद में से कोई जन्नत जा रहा है देख के खुश होते हैं, कोई जहन्नम जा रहा है देख के गमगीन होते हैं। ज़रा सोचो, आदम अलैहिस्सलाम पहले इंसान दुनिया के, वो अपनी नस्ल में हज़ारों साल के बाद पैदा होकर अपनी बदअमली से जहन्नम में जाने वाले लोगों को देखकर गमजदा हो रहे हों, तो फिर अपने जिस्म से पैदा हुआ बेटा वो अगर जहन्नम के रास्ते पे जा रहा हो, तो हकीकी बाप को कितना गम होना चाहिए, हकीकी बाप को कितना दुख होना चाहिए। आदम अलैहिस्सलाम जब गमजदा हो रहे हैं, तो हमें अपनी औलाद के बुरे रास्ते पे चलने पर हमें कितना गम होना चाहिए, जबकि वो मेरा खून है, मेरे जिस्म से पैदा हुआ है। दूसरे आसमान पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। तीसरे आसमान पर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। आपने फरमाया, मैंने यूसुफ जैसा हसीन किसी को नहीं देखा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से बड़ा हसीन कोई नहीं है। अम्मा आयशा फरमाती हैं, यूसुफ अलैहिस्सलाम को वो मिस्र की औरतों ने देखा तो उंगलियां काट ली थी। लवाही ज़ुलैका लव रअयना जबीना मुहम्मद ला असरना क़तअल क़ुलूबि अलल यद। ज़ुलैका की सहेलियां उंगलियां काट ली थी, अगर वो मेरे हबीब का चेहरा देख लेती तो दिल काट लेती। और सहाबा झूठ नहीं बोलते हैं, हज़रत आयशा झूठ नहीं बोलती हैं। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम इतने हसीन, कितने हसीन हैं। उलमा ने लिखा है कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को पहली बार में आप देख नहीं सकते, इतना नूरानी चेहरा। दूसरी बार में देखेंगे तो थोड़ा देख सकते हैं, तीसरी बार देखेंगे तो और देख सकते हैं, फिर देखते देखते मामूल हो जाएगा। ये हुस्न यूसुफ। और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का जमाल वो ऐसा है कि पहली बार देखोगे मामूली लगेगा, दूसरी बार देखोगे पहले से ज़्यादा हसीन, तीसरी बार उससे ज़्यादा हसीन, चौथी बार उससे ज़्यादा हसीन। ऐसा महसूस होगा हर नज़र में हुस्न बढ़ते जा रहा है,
हर नज़र में हुस्न बढ़ते जा रहा है। चुनांचे किसी ने कहा हुस्न यूसुफ ये है, जब देखोगे तो निगाहें टिक नहीं सकती हैं, और हुस्न मुस्तफ़ा ये है कि जब देखोगे तो निगाहें हट नहीं सकती हैं। ऐसा हसीन अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने बनाया था, और उस चेहरे पर नबी की सुन्नत सजी हुई थी। अल्लाह के नबी अपने चेहरे के साथ खूबसूरत थे। उसने तीसरे आसमान पर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, चौथे आसमान पर हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, पाँचवें आसमान पर हज़रत हारून अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, छठे आसमान पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से, सातवें आसमान पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दरख्त से टेक लगा के बैठे हैं, छोटे छोटे बच्चे सामने हैं, उनको दीनी तालीम दे रहे हैं। ये कौन छोटे बच्चे हैं? जो बालिग होने से पहले इंतकाल हो जाते हैं, चाहे वो मुसलमानों के हों चाहे वो काफिरों के हों। काफिरों के बाल नाबालिग बच्चे जहन्नम में नहीं जाते हैं, काफिर का बच्चा भी अगर वो बचपन में इंतकाल हो जाता है तो वो जहन्नम में नहीं जाएगा। छोटे बच्चे जहन्नम में नहीं जाएंगे, वो मासूम होते हैं, उन्हें कोई अक़ल नहीं होती है। उन बच्चों को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पढ़ा रहे हैं। यहाँ समझो, छोटे बच्चों को दीन की तालीम देना इतना अहम है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम आसमानों पे बैठ के पढ़ा रहे हैं, और आप लोग अपने बच्चों को दीन की तालीम मकतब में पढ़ाने के लिए शर्म आ रही है, मदरसे में पढ़ाने के लिए शर्म आ रही है। छोटे बच्चों को दीन की तालीम देना ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़िंदा सुन्नत है, जो आसमानों पे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अब भी कर रहे हैं। वहाँ अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। बैत मामूर उसके बाद एक जगह है जो काबे के बिल्कुल ऊपर है, जहाँ से बैत मामूर पर से कोई पत्थर गिरे वो सीधे यहाँ काबतुल्ला पर गिरेगा, बिल्कुल सीध में। ये ज़मीन वालों का काबा और वो आसमान वालों का काबा, वहाँ रोज़ाना 70,000 फरिश्ते उसका तवाफ़ करते हैं। एक बार तवाफ़ की बारी जिसकी आ गई, रोज़ाना 70,000, और एक बार जिसकी बारी आ गई, क़ियामत तक दोबारा उस फरिश्ते की बारी नहीं आती। अल्लाह का हम पर कितना करम है, एक बार काबा नहीं 10 बार भी आप काबा जाके आ सकते हैं, 1,000 बार आप तवाफ़ कर सकते हैं, दसियों हज उम्रे आप कर सकते हैं। अल्लाह का वो निज़ाम जो आसमानों पर है, एक बार तवाफ़ किसी फरिश्ते का हो गया, आप दोबारा क़ियामत तक नहीं है। हम इंसानों पर अल्लाह ने कितना करम किया है, 10-10 हज किए वाले हैं, 20-20 उम्रे किए वाले हैं, अल्लाह हमें नवाजते जा रहे हैं आखिरत की नेकियों के खातिर। यहाँ तक अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की पहुँच हुई। आगे क्या हुआ अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के साथ, फिर इस सफ़र में अल्लाह के नबी ने क्या क्या वाक़ियात देखे जन्नत के जहन्नम के अज़ाबात के, इंशाअल्लाह अगले जुमा उसे बयान करेंगे। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के मेराज से सही सबक नसीब फरमाए।